क्या आपका एलईडी बल्ब खराब हो गया है? इसे फेंके नहीं, बस बल्ब खोलकर जले हुए पॉइंट की निशानदेही करें। प्लास से उसे साफ करें, फिर एल्यूमिनियम फॉइल का छोटा सा टुकड़ा रखकर ऊपर से टेप लगा दें। लीजिए, आपका बल्ब दोबारा रोशन हो गया। अब पैसे बचाएं और इसे खुद घर पर ठीक करें। क्या आपका एलईडी बल्ब खराब हो गया है? इसे फेंके नहीं, बस बल्ब खोलकर जले हुए पॉइंट की निशानदेही करें। प्लास से उसे साफ करें, फिर एल्यूमिनियम फॉइल का छोटा सा टुकड़ा रखकर ऊपर से टेप लगा दें। लीजिए, आपका बल्ब दोबारा रोशन हो गया। अब पैसे बचाएं और इसे खुद घर पर ठीक करें।